बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, ये देखें पाइलिंग के लिए ये तैयारी कर रहे हैं। सरिये को गोल किया गया है, बनाओ। ये देखें, ये सरिये, ये देखें, ये सरिये पूरी फिटिंग के साथ पूरा इनका वो बनाया जाता है। ये देखें, ये जो होल होता है प्लॉट के अंदर, उसके अंदर ये फिट किया जाता है और उसके बाद मटेरियल डाला जाता है, सीमेंट वगैरह। उसके बाद फिलिंग होती है और इन्हीं पे फिर कॉलम्स खड़े होंगे घर की। ये सारा फाउंडेशन का प्रोसेस है। यार देखें आप, पाइल्स के लिए ये स्ट्रक्चर बनाया जा रहा है स्टील का सरिये के साथ। थैंक यू।